वालेकुम। अक्सर लोग पूछते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान कौन सी कफ़ सिरप सेफ़ है। तो उनके लिए बताता चलो कि हाइड्रोलिन जी, जिसमें गुआफेनिसिन होते हैं, तो और सरले का प्रोडक्ट है, प्रेगनेंसी के दौरान सेफ़ है। बाज़ लोग कहते हैं कि सारे आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट वाले प्रोडक्ट या सिरप सेफ़ होते हैं, चूँकि हालत है सारे सेफ़ नहीं होते। ओनली दिस वन हैविंग गुआफेनिसिन, जो कि हाइड्रोलिन जी के नाम से आता है, प्रेगनेंसी के दौरान सेफ़ है और कफ़ के लिए, खांसी के लिए यूज़ कर सकते हैं।